पापा पापा लोग हंस रही है, मुझे इस पौधे से नहीं खेलना, मुझे दूसरा खिलौना दो। अरे नालायक, मैं अभी किताब पढ़ रही हूँ, बाद में आना, जा यहाँ से। ये क्या बच्चे का खिलौना तोड़ दिया? अरे अब ये क्या, तू भी क्या यहाँ खंबे की तरह खड़ा रहोगी? मैं अभी चिंटू के लिए कोई खिलौना नहीं बनाऊंगा, इसे तो मैं अभी तोड़ के कचुम्बर बना देता हूँ। ये ले और जा यहाँ से। तुम्हें हमारे बच्चे की थोड़ा सा भी फिक्र नहीं है? अरे यार, ये दोनों माँ बेटा मुझे शांति से किताब भी पढ़ने नहीं देगा। चलो अब जल्दी से चिंटू के लिए एक खिलौना बना लेता हूँ, वरना ये दोनों माँ बेटा मुझसे रूठ जाएंगे। वैसे भी मेरे पास तो पैसे भी नहीं है जो चिंटू के लिए बाजार से एक महंगा खिलौना लेकर आऊं। और दोस्तों, आप लोग इस गरीब को तो लाइक सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, प्लीज इस बार लाइक सब्सक्राइब कर देना। चलो ये त्रिशूल बन गई, अब इसे चिंटू की मम्मी को देकर आता हूँ। ये ले चिंटू की मम्मी। ये हुई ना बात, चिंटू खुश हो जाएंगे।